दोस्तों ये है अदरक। इसका नाम जिंजर है और इसका साइंटिफिक नेम जिंजर ऑफिसिनेल है। ये 2 पीस आप लोगों को डिमोन्स्ट्रेशन के लिए, आप लोगों को दिखाने के लिए मैं अपने पास रखा हूं। और ये जिंजीबरेसी कुल का है। ये हर्ब्स जो है स्पाइसेस के साथ साथ मेडिसिन भी है, और जितना इफेक्ट ये स्पाइस में टेस्ट में देता है उतना ही ये दवा के रूप में भी कारगर है। तो दोस्तों मैं हूं डॉक्टर मुकुंद और अपने चैनल पे आपका स्वागत करता हूं। तो आइए अब आपको इसके विषय में विस्तृत जानकारी देते हैं। दोस्तों ये अदरक है। आप सब लोग अदरक के विषय में जानते होंगे, देखते होंगे, घर में प्रयोग करते होंगे। कुछ नई चीजें हैं जो मैं आप लोगों को इसके विषय में बताने जा रहा हूं। ये अदरक जो है, इसका जो एक्सट्रैक्ट होता है, इसमें कितने ही प्रकार के एल्कलॉइड्स पाए जाते हैं। फिनोलिक एल्कलॉइड्स पाए जाते हैं, इसमें इसेंशियल ऑयल पाए जाते हैं। और ये जितना फायदेमंद हमारे पाचन तंत्र के लिए है, उतना ही ये हमारे श्वसन तंत्र के लिए है, उतना ही ये हमारे स्किन के लिए है, उतना ही ये हमारे दर्दों के लिए। मतलब ये एंटी इमेटिक भी है, उल्टी भी रोकता है, आपको डाइजेस्टिव भी है, डाइजेशन का भी काम करता है, एपेटाइजर भी है, एपेटाइट को, भूख को भी बढ़ाता है, पाचन भी करता है, एंटी इन्फ्लामेटरी है। ये सांस की तकलीफ अगर होती है, अगर सांस आपको तकलीफ होता है लेने में, सांस लेने में, तो सांस की तकलीफ में भी ये प्रयोग होता है। सांस के तकलीफ में भी ये प्रयोग होता है। और आपको ये जान के हैरानी होगी कि ये कोल्ड एंड फ्लू में, इन्फ्लुएंजा जिसको बोलते हैं, इतना मार्वेलस इसका इफेक्ट है कि आप दंग रह जाएंगे सुन के। ड्यू टू इट्स एनर्जेटिक इफेक्ट और वार्मिंग इफेक्ट, जिंजर एक्ट एज एंटीवायरल इन कॉमन कोल्ड एंड फ्लू। ये एनसीबीआई के जर्नल्स में है। और जर्नल्स तो अलग बात है, ये मेरा अपना परीक्षण है। मैं क्लिनिक में जितने भी फ्लू, कॉमन फ्लू, कोल्ड एंड फ्लू, इन्फ्लुएंजा का जो भी मरीज देखता हूं, उनमें अक्सर ये शिकायतें रहती हैं कि वो जब भी बुखार उनका ठीक हो जाता है, उसके बाद उनके मुंह का स्वाद खराब हो जाता है, उनको भूख नहीं लगती है, उनका माउथ का टेस्ट बिगड़ जाता है, कोई भी चीज अच्छा नहीं लगता है। मैं इनको कोई भी दवा नहीं लिखता हूं, केवल मैं ये कहता हूं कि आप 2 इंच अदरक का स्वरस, जो भी उसमें से एक्सट्रैक्ट निकले, उसको आप दिन भर में 3 बार ले लीजिए। खाना खाने से पहले आपको इससे भूख बढ़ जाएगा, खाना खाने के बाद ले लीजिए, आपका ये पाचन सही रहेगा। और उसके बाद ये तुलसी पत्ता और काली मिर्च के साथ आप नमक डाल के इसका चाय बना के पीजिए दिन भर में 3 बार। इससे आपका जो है मुंह का स्वाद सही हो जाएगा। तो दोस्तों आइए एक एक करके इसके प्रभाव को जानते हैं। अगर अदरक को हम प्रयोग में लाएं, अगर खाना खाने से पहले इसका हम प्रयोग करें, तो ये एपेटाइजर का काम करता है, दीपन का काम करता है। बस इसको 2 इंच अदरक के स्वरस को आपको खाने से आधा घंटा पहले लेना होगा। खाना खाने के ठीक तुरंत बाद अगर 2 इंच अदरक के स्वरस को लीजिएगा तो ये डाइजेस्टिव का काम करता है, खाना को पचाता है। अगर आपको बेल्चिंग हो रही है, बहुत ज्यादा कच्ची डकार आ रही है, तो आप ऐसे इसका प्रयोग कर सकते हैं। मेरा खुद का प्रोडक्ट, मेरा खुद का ही रिसर्च है या खुद का ही यूज किया हुआ है कि अगर आपको डाइजेशन है, कच्ची डकार आ रही है, आपको पेट फूला हुआ है, वायु विकार है, पेट में गैस भरा हुआ है, तो कुछ नहीं करिए। आप एक छोटा पीस 4-5 इंच अदरक को छोटे छोटे स्मॉल पीस में काट लीजिए और उसको 200 ml वाटर में बॉयल करिए। तब तक बॉयल करिए जब तक वो पानी 100 ml तक ना हो जाए, 100 ml तक ना हो जाए। और जब 100 ml हो जाए तो उसको उतार के आप थोड़ा ठंडा होने दीजिए, लेकिन पूरा ठंडा नहीं, गुनगुना होने तक। जब तक वो गुनगुना रहे, ल्यूकवार्म रहे, उसके बाद से आप उसको 10 से 15 मिनट में उसको ले लीजिए। धीरे धीरे करके 40 से 45 मिनट बाद आपका जो भी
पेट संबंधी समस्या होगी समाप्त हो जाएगी। ये मेरा अपने घर पे अपने रोगी अपने मरीजों पे परीक्षण किया हुआ है। तो ये तो हो गई पेट के लिए। अगर आपको सांस की समस्या है, मैं पहले भी बता चुका हूं कि ये एंटीवायरल है, सांस की समस्या है तो आप इसको चाय बना के भी यूज कर सकते हैं। उसके स्वरस को थोड़ा सा मध में मिला के, हनी में मिला के आप उसको दिन भर में 3 बार ले सकते हैं। आप इसको दालचीनी के पाउडर के साथ ले सकते हैं। तो इसका बहुत ही मेडिसिनल इफेक्ट आपको सांस की बीमारी पे है। इसमें जो एक्सट्रैक्ट एल्कोलॉइड पाए जाते हैं 6 जिंजेरॉल, 6 पैराडोल, सैगोल्स और जिंजेरिन, ये इनके जो प्रभाव है शरीर पे अलग अलग है। ये एंटी इंफ्लामेटरी है, एंटी वायरल है, आपको एंटी ट्यूमर है, आपको डाइजेस्टिव है, आपको एपेटाइजर है, आप इसको दर्द निवारक भी बोल सकते हैं। अगर आप अदरक को सुखा के इसका पाउडर बनाएं और रोज 100 ml दूध के साथ अगर सुबह शाम लें तो किसी प्रकार का दर्द अगर रहे तो वो मिट जाता है। ये एंटी इंफ्लामेटरी या पेन किलर का इफेक्ट करते हैं। अगर आपको कहीं दर्द है, सूजन है, तो आप अदरक स्वरस लीजिए और साथ में अगर आप उसका बेसन के साथ अगर लेपन करते हैं तो वहां से दर्द भी समाप्त हो जाता है। तो अदरक का है एक, लेकिन इसके गुण बहुत हैं। आप जहां कहीं चाहें इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो अदरक पे था और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करिएगा। और जो मैं बताया हूं इस चीज को अपने घर में घरेलू नुस्खे के तौर पे यूज करिएगा। खास करके एंटीवायरल कॉमन कोल्ड एंड फ्लू के बाद जब मुंह का स्वाद बिगड़ जाए, खांसी हो तब, और जब आपको भूख न लग रही हो या अपच हो गया हो तब, इन दोनों ही अवस्थाओं में इसका बहुत ही उत्तम इसका प्रभाव है और उत्तम एक्सीलेंट रिजल्ट है। तो दोस्तों, बस आज इतना ही। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्ते।